नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम आशीष शर्मा है। मैं आज घूमने के लिए निकला था, तो थोड़ा आपको यहाँ का कुछ अच्छा नज़ारा दिखाना चाह रहा हूँ। VIP रेजिडेंशियल एरिया है ये, तो आइए मेरे साथ। ये देखिए, ये कॉलोनी है। सामने देख रहे हैं आप मकान, इधर खाली जगह है, जंगल सा है। ऐसा लग रहा है कि क्या है, ये देखिए सामने रोड है, हाईवे है। ये पेरिफेरल एक्सप्रेस वे है। तो ठीक है गाइस, हम चलते हैं। यही दिखाना था आपको, और बाकी आगे के लिए वीडियोस में आप मिलते रहिए मुझसे। आपको ऐसे ही अपडेट देता रहूँगा। नमस्कार, जय हिंद।